आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। इसको खोल के मैं लॉग आउट हो गई और फिर मैं लॉग इन करती हूँ। इसमें किसी को कोई क्वेश्चन पूछना था या ये सब एग्जाम्पल समझ गए? आवाज आ रही है आपको मेरी? जी उस्ताद समझ आ गया। चलिए ठीक है, जल्दी से अब जो है हम ये कर लेते हैं। अब सिर्फ हमें ये देखना है कि जो है वो स्टेटस क्या होगा, रफा होगा मतलब बेटा समिया, आवाज सही तो नहीं आ रही, शायद मैं हूँ या सभी को प्रॉब्लम है। अच्छा, सबको आवाज क्लियर आ रही है कि मसला और है? आपकी अब आ स्क्रीन रही शेयर है। भी नहीं हुई भी अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, स्क्रीन ओके शेयरिंग। ओके, हाँ मैं भूल गई। आवाज तो क्लियर आ रही है उस्ताद। ठीक है ओके, मैं स्क्रीन जज़ाकल्लाह को रिमाइंड कराया। चलिए ठीक, इसको कर लेते हैं एग्जाम्पल्स को। मूसा व अफ़वाह, सबसे पहले साद अख्तर आप कर लीजिए। स्टेटस बताना है आपको मूसा का। देखें इसका क्या स्टेटस है, रफा है, नस्ब है कि जर है? उस्ताद रफा है। रफा कैसे कह रहे हैं आप? उस्ताद क्योंकि ये सेकंड वर्ड जो है ना ये भी रफा में है। नहीं, अख़वाहू, अख़वाहू। अच्छा ये बहुत, मैंने आपको थोड़ा मुश्किल दे दिया, आपको मैं कोई दूसरा देती हूँ। मिनाहिल आप बताइए। जी उस्ताजा। इसका रफा स्टेटस है, नस्ब स्टेटस है कि जर स्टेटस है? उस्ताजा आई थिंक नसब। नस्ब स्टेटस है, बिल्कुल। यू थिंक इट राइट। अच्छा आपको, अच्छा मूसा तो नॉन फ्लेक्सिबल है। अब हमें दूसरे वर्ड को देखना होगा। दूसरा वर्ड क्या है? अख़वाहू। इसको एक्सप्लेन कर दीजिए मिनाहिल। अखाहू इज इदाफा फ्रेगमेंट। अखा मतलब आप भाई एंड हु मतलब हिम। तो का क्योंकि भाई, अखा पे आपका नसब है इसलिए मूसा पे आई थिंक नसब इसलिए होगा। बिल्कुल सही आपने कहा। कि जैसे अभी हमने कहा था कि अबू को हम देखेंगे कि ये स्पेशल इस्म्स हैं, तो इसका जो वाव से क्या होता है, रफा होता है, अलिफ से क्या होता है, नसब होता है, और या से क्या होता है, वो जर होता है। तो क्योंकि अख़वाहू, अख़वा इज द मुदाफ एंड हु इज द मुदाफ इलैही, तो मुदाफ को हमने देखा। अलिफ से हमें क्या पता चल रहा है, इट इज इन द नसब स्टेटस। समझ आ रहा है ये? यस। इस क्योंकि ये नसब स्टेटस में है तो मूसा भी नसब स्टेटस में हो जाएगा। किसी को अभी कंफ्यूजन है इसमें? जी अगर उस्ताद हम मेरे को कहते, ये नस्ब स्टेटस हाँ में मैं क्या। यहाँ लिख रही हूँ, अगर मैं कहती अखू, तो ये वाव की वजह से क्या हो जाता है, रफा स्टेटस हो जाता। ओके। अगर मैं कहती अखवा, जैसे कि यहाँ पर है, तो यहाँ पे राइटिंग बहुत बुरी हो रही है, डजंट मैटर, अलिफ की वजह से क्या है जाएगा, ये नसब स्टेटस हो जाएगा। और अगर हम कहते अखी विद या, क्योंकि ये स्पेशल इस्म है, इसलिए या की वजह से क्या हो जाता है, ये जर स्टेटस में आ जाता है। अब समझ आया? या अब भी अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा, इसका मतलब कि आप अपने 5 स्पेशल इस्म्स को भूल गए। यू हैव टू रिव्यू इट योरसेल्फ। चलिए नेक्स्ट वन करते हैं, हुदन वल्लजीना। सो अल्लजीना इज नॉन फ्लेक्सिबल। अब ये वाला कौन बताएगा? साथ फारूकी है हमारे साथ? जी उस्ताद। चलिए आप बता दें साथ। ऐसा होगा जी, हुदन वल्लजीना, तो ये रफा है, नसब है कि जर है? नसब। ठीक है। कैसे आप कह रहे हैं? बिल्कुल सही आपने कहा, मगर आप कैसे कह रहे हैं इसको नसब? क्योंकि हुदन नसब है। हाँ ठीक है, बिल्कुल सही, शाबाश। क्योंकि हुदन नसब है, तो इसकी वजह से क्या होगा कि, इसकी वजह से क्या होगा कि अल्लजीना भी नसब हो जाएगा। शाबाश, ठीक है। नेक्स्ट मरियम आप बता दीजिए। खैरू व अबqa। अब अबqa हमें नहीं पता, ये नॉन फ्लेक्सिबल है, तो क्या होगा, ये रफा होगा, नसब के जर? उस्ताजा आई थिंक सो ये रफा होगा क्योंकि बिल्कुल सही। वाई? खैरुन के साथ रफा है तो ठीक है, ये बिल्कुल सही बताया आपने, शाबाश। अब साद अख्तर आप बता दीजिए, रहमतन व बुशरा। बुशरा क्या होगा? उस्ताजा ये नसब होगा। ठीक है, क्यों नसब होगा?
क्योंकि रहमतन जो है ना वो भी नसब स्टेटस में है। बिल्कुल सही ही बताया आपने, शाबाश। ओके, इब्राहिम आप बताइए। हुआ वल ये डिफिकल्ट है, ये कौन बताएगा? सिस्टर राशिदा आप ट्राई कर लीजिए। हुआ वल्लजीना। हुआ हुआ इज प्रोनाउन है। ठीक है, अब कौन सा प्रोनाउन है ये? ये भूल इंडिपेंडेंट है कि अटैच्ड? इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट प्रोनाउन, ठीक है। व्हाट इज द स्टेटस ऑफ इंडिपेंडेंट प्रोनाउन? independent pronouns are rafa. बिल्कुल सही। ये इंडिपेंडेंट प्रोनाउंस आर इन द रफा स्टेटस, तो रफा हुआ रफा स्टेटस स्टेटस में, तो अल्लजीना अल्लाजीना भी भी रफा में होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, ओके। सलमान आप बताइए। हुदन व नूरुन। उस्ताजा एक चीज से मुझे प्लीज It पूछिए will कि be जो आपने जो सिस्टर राशिदा वाला एग्जांपल है उसमें अल लजीना में ईना जो है, तो ईना तो सिर्फ नसब और जर में हो सकता है। अल्लजीना का मैंने कहा ना कि ये इसम मौसूल है, और दिस अल्लजीना इज नॉन फ्लेक्सिबल। नॉन फ्लेक्सिबल है, इट्स एक्सेप्शनल वर्ड। यहाँ पे ईना को नहीं देखेंगे, सिर्फ इस वर्ड को आप याद कर लीजिए कि इसको हम अच्छा, ये कुछ वर्ड हमने कहा था कि हमेशा नॉन फ्लेक्सिबल होंगे, सो जस्ट लर्न दोज वर्ड्स। ओके अल्लजीना इज ठीक है। वन ऑफ देम। सलमान आप बताइए हुदा व नूरुन। अब जी हुदन Ustaza, बताना है। Hudam will be Rafa because Nurun is also Rafa. ठीक है, इसी तरह से जैसे ये एक एक्सेप्शनल वर्ड था कि दिस अल्लजीना इज नॉन फ्लेक्सिबल, ठीक है, ये नॉन फ्लेक्सिबल है। इसी तरह से ये हुदन भी जो है वो नॉन फ्लेक्सिबल है, इट इज अगेन एन एक्सेप्शनल वर्ड। अब इसको तनवीन ऑफ द फतहा, दो जबर को देखकर हम इसको नसब नहीं कहेंगे, ठीक है, क्योंकि ये अगेन मैंने कहा ये एक एक्सेप्शनल वर्ड है, दिस इज नॉन फ्लेक्सिबल। तो इसके नेक्स्ट वर्ड को देखा, वो क्या वर्ड है? नूरुन है, और नूरुन इज इन द रफा स्टेटस, so दिस That's इज। why Hudam will also become हाँ Rafa. जी हाँ, सबको बात समझ आई ये वाली? जी ठीक है। ये सिर्फ नसब में नहीं होगा उस्ताजा? क्या चीज? नहीं नहीं, अभी तो समझाया है, रसब में नहीं होगा क्योंकि ये नॉन फ्लेक्सिबल है, एक्सेप्शनल वर्ड है ना, ये एक एक्सेप्शनल वर्ड है। जैसे अल्लजीना एक्सेप्शनल वर्ड है, इसी तरह से ये भी एक्सेप्शनल वर्ड है, एंड इसकी जो फतहा है इट्स नॉट इंडिकेटिंग। ये हम थोड़े दिनों में इंशाल्लाह इस पे आएंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। लास्ट जल्दी से, आई डोंट थिंक सो कि हम सेंटेंसेस कर सकेंगे, बट डजंट मैटर। ओके, नेक्स्ट वर्ड इज हुस्ना व ज़ियादतुन। कौन बताएगा ये? इब्राहिम आप बता दें। ये नसब स्टेटस में, इसलिए वो भी नसब स्टेटस में हो जाएगा। कौन सा नसब स्टेटस में है? अल हुस्ना ये नसब स्टेटस में है। नहीं, जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं ये सारे जो है वो नॉन फ्लेक्सिबल वर्ड्स है। अल हुस्ना, ये एक्चुअली ये लिखा इस तरह से होता है जिससे ना कंफ्यूजन होता है। हमारे इंडो पाकिस्तान वाले सब कॉन्टिनेंट में ना यहाँ पे अलिफ आता है, छोटा बेबी अलिफ, इसको क्या कहते हैं? खड़ा अलिफ आता है, ये अलिफ है, दिस इज नॉन फ्लेक्सिबल। अब इसको हमें बताना है ये रफा में है, नसब में है या जर में। अब आप इसके नेक्स्ट वर्ड को देखें, जियादतुन। क्या है जियादतुन? रफा में है। ठीक है, तो ये होल फ्रैगमेंट इन द रफा स्टेटस होगा। अच्छा, साद अख्तर की बारी हो गई, किसकी बारी नहीं हुई अभी तक? हाँ, मुंतहा और मुबर्रा की नहीं हुई, आप कर लीजिए मुंतहा। समावाती वल अर्द हम्म, one is nasab, so as-samawati is also nasab. ठीक है। समावात के कौन से दो ऑप्शन हो सकते थे? रफा हो सकता था क्या समावाती? No, रफा नहीं, रफा तो नहीं हो नसब। सकता था, नसब हो सकता था, या फिर जर हो सकता था आतिन की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने नेक्स्ट वर्ड को देखा, वल अर्द, और वल अर्द में यहाँ पे फतहा है, तो इट इज इन द नसब स्टेटस। असमावाती भी जो है वो नसब स्टेटस में हो जाएगा। और यहाँ पर क्या हो जाएगा? मुबर्रा आप बता दीजिए।
उस्ताद जर हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे जर हो जाएगा। क्यों जर हो जाएगा? क्योंकि अर्दी जर स्टेटस में। ठीक है, जो आती एक कसरा के साथ अगर अल हो या आतिन, ये क्या हो सकता है? ये नसब के लिए भी हो सकता है और ये जर के लिए भी हो सकता है। ठीक है, मुस्लिमातिन it can be nasab and muslimatin can be jar also. तो ये यहाँ पे ये इतना ही था आई थिंक सो। अभी किसी को कोई प्रश्न पूछना है? नहीं पूछना, ठीक है। ये इतना, एक तो बीच में मेरा कनेक्शन खराब हो गया, इसकी वजह से जो हमारा प्लान है वो पूरा पीछे चला गया। कोई बात नहीं, हम जो है वो जब थोड़ा सा 20 मिनट विल डू इट फॉर 15 मिनट्स कि हम स्टार्ट कर देते हैं। अच्छा, इनिशियली हमने क्या किया था कि हम किस तरह से स्टार्ट किया, हमने जो स्टार्ट किया था, हमने किस तरह स्टार्ट किया था कि सबसे पहले वर्ड्स होते हैं किसी भी लैंग्वेज की, कंस्ट्रक्शन जो हमने देखी थी। एंड व्हाट डिड वी से? वी सेड के फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव वर्ड्स एंड द वर्ड्स they combine to form, वर्ड्स होते हैं, वर्ड्स कंबाइन करके, ठीक है, फ्रैगमेंट्स बनाते हैं। और फ्रैगमेंट्स हमने 6 फ्रैगमेंट्स कर ली। ठीक है, तो और फिर फ्रैगमेंट्स कंबाइन होती है, उसका नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? द नेक्स्ट स्टेप सेंटेंसेस। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत शुक्र एहसान है कि आज हम अपनी सेंटेंसेस स्टार्ट करेंगे। अच्छा, सेंटेंसेस अरबिक में हम देख लेते हैं कि सेंटेंसेस आर ऑफ 2 टाइप्स। 2 तरह के अरबिक में हमारे सेंटेंसेस होंगे। वेरी इजी। फर्स्ट ऑफ ऑल जो हम आज करेंगे वो क्या है? जुमला। इसी तरह से हम इसका नाम याद रखेंगे, जुमला इस्मिया। अब ये इस्मिया किस तरह से निकला है? इसम से निकला है, जो अभी बताते हैं। और दूसरा क्या होगा? जस्ट 2 वी हैव टू लर्न, एंड द सेकंड वन इज गोइंग टू बी जुमला फेलिया। एक इसम वाला जुमला होगा और एक जो है वो फेल वाला जुमला होगा। जस्ट 2 टाइप्स ऑफ सेंटेंस। अच्छा, जुमला इस्मिया एंड जुमला फेलिया। फर्स्ट ऑफ ऑल वील डू जुमला इस्मिया एंड देन वील डू जुमला फेलिया। अब जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया में फर्क क्या होता है, इसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं कि द फर्स्ट वर्ड को देखते हैं। इट स्टार्ट्स विद, जो सेंटेंस स्टार्ट होगा इसम के साथ तो क्या करेंगे? जुमला इस्मिया। ठीक है, और जो वर्ड जो है वो स्टार्ट होगा फेल के साथ, उसको क्या कहेंगे? जुमला फेलिया। जल्दी से रिपीट कीजिए द 2 टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। कोई भी रिपीट कर दे। इब्राहिम आप कर दीजिए। जुमला इस्मिया, it starts with an ism, and जुमला फेलिया starts with a fail. स्टार्ट विद द फेल। ठीक है, तो इस तरह से होगा। तो अब हम क्या कर रहे हैं? हम स्टार्ट कर रहे हैं जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया और द नाउन बेस्ड सेंटेंस हम कह सकते हैं। अब जुमला इस्मिया में क्या है कि ओके, वी हैव टू सी द पार्ट्स ऑफ जुमला इस्मिया। पार्ट्स हम इधर से देख लेते हैं कि इसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले इसके 3 पार्ट्स होते हैं। द फर्स्ट पार्ट इज कॉल्ड द मुब्तदा। थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, ये देखिए। जो फर्स्ट पार्ट होगा इसका क्या होगा? इसका नाम क्या है? बोलिए सब लोग लाउडली। मुब्तदा। जस्ट से 3 टाइम्स। द फर्स्ट पार्ट ऑफ द जुमला इज कॉल्ड द मुब्तदा। मुब्तदा। इब्तदा, जैसे उर्दू में कहते हैं इब्तदा का क्या मतलब होता है? शुरू करना। तो जुमला जहां से शुरू होगा, द स्टार्टिंग ऑफ अ सेंटेंस इज द मुब्तदा। द सेकंड पार्ट, अभी बाकी चीजें मैं समझा दूंगी, बस सिर्फ नेम्स याद कर लीजिए। द सेकंड पार्ट इज कॉल्ड द खबर। खबर का क्या मतलब होता है उर्दू में? न्यूज। न्यूज, यस, और इंफॉर्मेशन। ठीक है, तो मुब्तदा, देन खबर, एंड थर्ड पार्ट जिसको हम शॉर्ट करके MBK कहेंगे, इट इज द मुतअल्लिक बिल खबर, रिलेटेड टू द खबर, और द यस रिलेटेड टू द खबर, मुतअल्लिक बिल खबर। बोलिए, मुतअल्लिक बिल खबर। मुतअल्लिक बिल खबर, समथिंग व्हिच इज रिलेटेड टू द खबर। अच्छा, ये 3 जल्दी से रिपीट कर दीजिए। मरियम आप बोलिए, व्हाट आर द 3 पार्ट्स ऑफ जुमला इस्मिया? Number 1 मुब्तदा, number 2
खबर नंबर 3 मुतालिक बिल खबर। शाबाश। साद अख्तर, आप जल्दी से रिपीट कीजिए। जल्दी जल्दी। मुब्तदा खबर एंड मुतालिक बिल खबर। दैट्स राइट। अहमद, आप कीजिए। मुब्तदा खबर मुतालिक बिल खबर। ठीक है। साद फारूकी, आप कीजिए। मुब्तदा खबर एंड मुतालिक बिल खबर। ठीक है, अब दूसरी बात हम देखते हैं, सबको समझ आ गया होगा ये। अब दूसरी बात ये है कि देयर इज नो वर्ड फॉर इज इन अरबिक। अरबिक में कोई वर्ड नहीं होता इज के लिए, ठीक है। अब मुब्तदा और खबर को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? द वर्ड बिफोर इज द मुब्तदा एंड द वर्ड विच इज आफ्टर इज, और इज की फॉर्म्स डिफरेंट हो सकती हैं, ठीक है। इज द खबर। मुब्तदा और खबर को हम देख लेते हैं, दोबारा से एक्सप्लेन कर रही हूँ। द वर्ड विच इज गोइंग टू बी बिफोर is the mubtada, and the word which is going to be after is going to be the khabar, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल सिंपल दे रही हूँ, फिर आज हम इतनी ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाएंगे, वी ट्राई टू कीप इट सिंपल, और इसकी डिटेल्स इंशाल्लाह हम नेक्स्ट इसमें करेंगे। तो पार्ट्स हो गए, मुब्तदा खबर एंड मुताल्लिक़ बिल खबर। अच्छा, अब अगर हम कहते हैं कि there is a boy, इसको मिनाहिल अरबिक में कैसे कहेंगे? जैद वलदुन। जैदुन वलदुन। वलदुन, ठीक है। जैदुन वलदुन, इसको अरबिक में कहेंगे। अब मुझे कौन बताएगा, इज इट मौसूफ सिफा? ये दोनों मौसूफ सिफा है कि नहीं? नहीं है। अच्छा, किसी को लग रहा है कि जैदुन और वलदुन मौसूफ सिफा हो सकते हैं? नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? Who will give me the reason? Zaidun is proper and Walad. Zaidun is proper. Yes, and waladun is Common. कॉमन, ठीक है। तो जब हमने देखा कि दो वर्ड्स में हमारा कोई भी जो है वो कनेक्शन नहीं है, तो here in between there will be the invisible is। अच्छा, अब अरबिक में हम देख रहे हैं कि हमें कोई वर्ड नजर आया, इसके लिए कोई वर्ड नजर नहीं आया। whenever we see that there is a break in the chain, कोई चेन में ब्रेक है, तो there is going to be the, यहाँ मैं क्वेश्चन मार्क लगा रही हूँ कि यहाँ पर एक्चुअली इज होना चाहिए था, बट सिंस वी सी के दो वर्ड्स है और इन दोनों वर्ड्स के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। कनेक्शन का मतलब क्या है? जो हम फ्रैगमेंट्स कर चुके हैं, all the 6 fragments, this is not मौसूफ सिफा, this is not an इदाफा, this is not a harf of nasab, this is not a harf of jar, and it is not even the pointer fragment or the connector fragment. So there is no connection between them. It means कि इन दोनों के बीच में is आएगा। We call it the invisible is। ठीक है, ये बात समझ आई? किसको समझ नहीं आई? किसी ने कहा था नहीं? अगर नहीं आ रहा तो फिर मैं एक और एग्जांपल देती हूँ। ओके, लेट्स टेक उस्ताद एक और एग्जांपल दे दें। जी ठीक है, मैं दे रही हूँ। लाइक अगर मैं कहूँ कि ओके लेट्स से इजी वर्ड रखें, लेट्स से हामिदा इज sitting. So this is going to be Hamidatun और हम कैसे कहेंगे sitting?
जालिसतुन, जालिसतुन मीन्स जलसा, जालिसतुन सिटिंग। अब इन दोनों वर्ड्स के बीच में देखिए कोई कनेक्शन बन रहा है? नहीं आ रहा। देयर इज नो कनेक्शन इन बिटवीन देम। कनेक्शन का मतलब है देयर आर नॉट फॉर्मिंग एनी फ्रैगमेंट। ठीक है, इस वजह से क्या होगा कि क्योंकि ये कोई फ्रैगमेंट नहीं बना रहे, तो इसलिए क्या होगा कि यहाँ पर जो है वो हमारा एक इनविजिबल इज आ जाएगा, एंड देन वी विल से हामिदा इज सिटिंग। और एग्जांपल्स बुक में से देखते हैं, थोड़ी सी एग्जांपल्स बुक में से देख लेते हैं इंशाल्लाह, फिर थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। और एग्जांपल्स आज पूरी तरह से ये हर चीज समझ में नहीं आएगी, बिकॉज वी हैव जस्ट स्टार्टेड इट टुडे, सो इट विल टेक सम टाइम, फिर इंशाल्लाह समझ आएगा। ठीक है, इन्होंने यहाँ पर ये एग्जाम्पल दी है, अलमालु वल बनूना जीनतुल हयातिद दुनिया। अब यहाँ पर हम देखिए, हमने यहाँ पर एक लाइन को ड्रॉ किया है, यहाँ पर हमने एक लाइन को ड्रॉ किया है। ये यहाँ पर जहाँ पे कनेक्शन ब्रेक होगा वहां पर हम इनविजिबल इस को लेकर आएंगे। ठीक है, अब जस्ट टू फाइंड द इनविजिबल इज कि ये इनविजिबल इज कहाँ पर है। सो अल मालू वल बनूना, इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है? वाओ। अल मालू और बनूना के बाद इन्होंने कहा है कि यहाँ पर जो है वो हमारा इनविजिबल इज आएगा, मगर क्यों आएगा यहाँ पे इनविजिबल इज? व्हाट इज द कनेक्शन दैट यू सी बिटवीन दीज टू? वाओ। ये क्या बन रहा है? ये हमारा कनेक्टर फ्रैगमेंट बन रहा है। सो दिस इज अ कनेक्टर फ्रैगमेंट। अब अल बनूना और अल जीनतु के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसलिए इन दोनों के बीच में यहाँ पर इनविजिबल इज आ गया। अल माल, माल का मतलब हमें पता है वेल्थ, वा एंड, अच्छा इबन बेटे को कहते हैं, उसकी जो प्लूरल होती है वो बनून होती है। सो वेल्थ एंड सन, और यू कैन से वेल्थ एंड चिल्ड्रन आर जीनतुल हयातुद दुनिया, एक जीनत है, खूबसूरती है दुनिया की जिंदगी के लिए, और इन इंग्लिश वी कैन से आर एन एडोर्नमेंट ऑफ द लोवेस्ट लाइफ और द वर्ल्डली लाइफ फॉर नाउ वी कैन से। समझ आया उस्ताजा? जी। उस्ताजा, हमें ये कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर ही वाव आएगा मतलब? हाँ, तो अब आपने देखा कि यहाँ पर इन दोनों के बीच में तो हमने कनेक्टर फ्रैगमेंट बना दिया। आवाज एको हो रही है, प्लीज म्यूट करते माइक। अल बनूना और अल जीनतु, इन दोनों कनेक्शन नहीं है। तो जहां पर हम लगेगा कि दो वर्ड्स के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, वहां पे हम क्या करेंगे? देयर वी हैव टू पुट द बता आपका माइक अनम्यूट हो रहा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। ओके, चलिए अब यहाँ से देखते हैं अल अनफालू लिल्लाही वलिर्रसूलिही। अब दो वर्ड्स है, अल अनफालू एंड लिल्लाही, इन दोनों को इसको छोड़ दीजिए फॉर द टाइम बिंग। लेट्स जस्ट सी इन दोनों के बीच में आपको कोई कनेक्शन लग रहा है? अल अनफालू एंड लिल्लाही, मेरी आवाज आ रही है? मेरा कनेक्शन फिर ड्रॉप हो गया? आवाज आ रही है उस्ताद। ठीक है, अब अगेन यहाँ पर देखते अल अनफालू एंड लिल्लाही व रसूली। तो अल अनफाल, इसके बाद देखिए और लिल्लाही, इन दोनों वर्ड्स को, चलिए मैं ऐसे यहाँ पर इन दोनों वर्ड्स को देखते हैं। I'll write it here सबको।
उस्ताद आपकी स्क्रीन शेयर नहीं हो रही। आज बहुत ज्यादा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी के लिए बहुत ज्यादा इश्यूज हो रहे हैं। कोई ऐसा दिन भी होता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरी गलतियों को माफ फरमाए। अब हो गई स्क्रीन शेयर हो गई? जी यस उस्ताद। ठीक है, इसको देखते हैं। अल अनफाल, इसको सिर्फ यहाँ पर देखो, अल अनफाल एंड इसके बाद क्या वर्ड आ रहा है? लिल्लाही। ठीक है, अब इन दोनों वर्ड्स के बीच में हमें देखना है क्या कोई कनेक्शन है, क्या कोई फ्रैगमेंट बन रहा है। मौसूफ, सिफा, इदाफा, हर्फ ऑफ नसब, हर्फ ऑफ जर, कोई फ्रैगमेंट नहीं बन रहा ना। अल अनफालु इज डिफरेंट। और लिल्लाही हम देखेंगे कि ओके ये तो हर्फ ऑफ जर है, बट इसका अल अनफालु के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। सो जहाँ पे हमें कोई कनेक्शन नजर नहीं आता, देयर वी ड्रॉ अ लाइन एंड वी से कि यहाँ पर जो है वो इनविजिबल इज है। तो अब क्या होता है? अच्छा, एक चीज हमने लास्ट उसमें नहीं डिस्कस की, तो वो क्या चीज है कि जो इनविजिबल इससे पहले है हम उसको मुब्तदा कहेंगे, और जो इनविजिबल इसके बाद है उसको हम ठीक है अभी नहीं कर रहे, इसको हम या तो खबर कहेंगे या हम इसको मुतअल्लिक़ बिल खबर कहेंगे। ठीक है, वो the word which will come before the invisible is called the मुब्तदा। हमेशा जो इससे पहले होगा उसको हम मुब्तदा कहेंगे। and the word which will come after the invisible is वो कुछ केसेस में खबर बनेगा और कुछ केसेस में क्या बनेगा? मुतअल्लिक़ बिल खबर बनेगा। कब खबर बनेगा और कब मुतअल्लिक़ बिल खबर बनेगा हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। एक और एग्जांपल करा देती हूँ और उसके बाद फिर इंशाल्लाह वील एंड द क्लास, क्योंकि हमारा टाइम हो रहा है। और नेक्स्ट जो एग्जांपल्स है हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। चलिए, बादुकुम बिम बादिन। अब इसमें कितने ऑल टुगेदर हमें कितने वर्ड्स नजर आ रहे हैं इस सेंटेंस में? 3 4 वर्ड्स नजर आ रहे हैं। कौन कौन से 4 वर्ड्स हैं? बादु, कुम, मिम एंड बादी। बिल्कुल सही। अच्छा, अब बादु और कुम, इनमें क्या वो है? इज देयर अ कनेक्शन बिटवीन द टू? हर्फ ऑफ जर। बादु कुम नहीं, इदाफा यस इदाफा फ्रैगमेंट है ये। ठीक है, मुदाफ एंड मुदाफ के लिए हो रहा है। अब कुम में और मिन में कोई कनेक्शन है? कोई कनेक्शन नहीं कुम में और मिन में। तो इस वजह से क्या होगा, यहाँ पर जो है वो एक लाइन हम ड्रॉ कर देंगे और हम ये कहेंगे कि हेयर इज द इनविजिबल इज। अब क्या होगा? मिम बादिन, ये क्या है? इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है? हर्फ ऑफ नसब, नहीं, हर्फ ऑफ जर। मिन इज द हर्फ ऑफ जर। ठीक है, ये हर्फ ऑफ जर फ्रैगमेंट बन रहा है। अच्छा, अब फर्स्ट पार्ट को हम कैसे लेबल करेंगे? बिफोर द इस पार्ट का क्या नाम होता है? इससे पहले जो फर्स्ट पार्ट ऑफ जुमला इसमिया उसका क्या नाम है? मुब्तदा मुब्तदा। मुब्तदा। ठीक है, MUB हम लिख देते हैं या सिर्फ M लिखेंगे? इट इज मुब्तदा। और आफ्टर इज जो होगा वो क्या हो सकता है? या तो वो क्या बनेगा? खबर या खबर बन सकता है, यस, या मुतअल्लिक़ बिल खबर बन सकता है। अब कब खबर बनेगा और कब मुतअल्लिक़ बिल खबर बनेगा ये नेक्स्ट सेशन में करवाऊंगी। अभी के लिए हम यही बात रखते हैं कि जो इनविजिबल, रिपीट कर रही हूँ मैं, फिर हम सेशन एंड कर देंगे। जो इनविजिबल इससे पहले का वर्ड होता है वो हमेशा क्या बनेगा? वो मुब्तदा होगा। ठीक है, और जो इनविजिबल इसके बाद का वर्ड होता है वो कभी कभी क्या बनता है? वो खबर बनता है कभी कभी, और कभी कभी जो है वो मुतअल्लिक़ बिल खबर बनता है। एक और दफा हम जल्दी से ये वाली ड्राइंग देख लेते हैं ताकि जो है अगर उसके बाद फिर so there are 3 parts of the jumla ismiya.
मुब्तदा खबर एंड मुतअल्लिक बिल खबर, ठीक है। So the whatever is coming before the invisible is called the mubtada, and whatever is coming after the invisible is the khabar and the muta'alliq bil khabar, and we will see that when it is going to be khabar and when it is going to be muta'alliq bil khabar in the next class, ठीक है। Let us end the session. अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ ले, वरना फिर मैं सेशन एंड कर लेती हूँ। आज 10 मिनट्स एक्स्ट्रा हो गए हमारे। चलिए, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।